أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، سورہ ماعون کا یہ درس ہے اور اس سورت کے درس کا یہ دوسرا حصہ ہے. گزشتہ درس میں جیسا کہ عرض کیا جا چکا کہ اس سورت کی 7 آیتوں میں سے پہلی 3 آیتیں مکی دور کی نازل ہوئی ہیں اور پچھلی 4 آیتیں مدنی دور کی ہیں. پہلی 3 آیتوں میں عام طور سے ان چیزوں کو بیان کیا گیا ہے جو عام طور سے مکے کے مشرکین اور کافروں میں پائی جاتی تھی، خاص طور سے جو لوگ قیامت کا انکار کرنے والے ہوں، جو لوگ اس خیال میں ہی نہ ہوں کہ مرنے کے بعد رب کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے کیے کرائے کا حساب دینا ہے، جس کا یہ خیال ہی نہ ہو، ان کے اندر جو برائیاں پیدا ہوتی ہے یا ہوئی تھی اس کا ذکر پہلی 3 آیتوں میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارائیت الذی یکذب بالدین. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ نبی جی، کیا آپ نے دیکھا اس بندے کو یا اس آدمی کو کہ جو روز جزا یعنی قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے؟ فذلک الذی یدع الیتیم، اسی وجہ سے وہ یتیم کو بھی دھکا دیتا ہے. ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکینوں کو کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا. مکے کے مشرکین کا حال گزشتہ درس میں بھی عرض کیا جا چکا کہ وہ یتیموں کے لیے اور مسکینوں کو کھلانے کو وہ ایسا سمجھتے تھے کہ بھائی، اگر ان لوگوں کو کھلانا ثواب ہوتا نا، ان لوگوں پر رحم کرنا اور جو بھوکے ہیں ان کو کھانا مل جائے، جو بے سہارا ہے ان کو سہارا مل جائے، یہ اگر ہوتا تو اللہ تعالیٰ خود نہ کرتے. اللہ ان کو کھلانا چاہتا تو خود کھلا دیتا نا، ان کو بھوکے رکھ کر ہمارے ذمے کیوں لگایا ہوا ہے؟ اللہ چاہتے تو خود ان کے لیے کوئی سہارا بنا دیتے. یہ ان کی سوچ تھی. حالانکہ اللہ جل شانہ ہی ساری دنیا کے صرف انسانوں کا نہیں بلکہ تمام مخلوق کا سارا نظام اللہ ہی چلا رہے، لیکن اللہ جل شانہ نے خاص طور سے انسانوں اور جناتوں کے لیے، جو اس دنیا کے اندر خاص طور سے 2 مخلوق ایسی ہے جو مکلف ہے احکام کی، جن کے لیے سارے احکام اللہ جل شانہ نے اتارے، ان لوگوں کو احکام پر چلنے کے لیے، اور احکام پر چلنے کے نتیجے میں جب یہ صحیح احکام پر چلے تو اللہ جل شانہ ان پر انعام فرمانا چاہتے ہیں، اس لیے احکام لگائے ہوئے ہیں. اس لیے کسی کو کم حیثیت والا کسی کو زیادہ حیثیت والا بنایا، کسی کو کمزور کسی کو طاقتور بنایا، کسی کو بیمار کسی کو صحت مند بنایا، تاکہ یہ انسانیت قائم ہو، ایک دوسرے کی ہمدردی اور خیرخواہی قائم ہو. اسی لیے آپ نے سنا ہوگا وہ شعر، مشہور شعر ہے اردو کا، کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھی کرو بیا. طاعت کہتے عبادت کو اور کرو بیا فرشتوں کو کہتے ہیں. یعنی انسان کو صرف عبادت کے لیے نہیں بنایا، اس کو تو انسانیت کے لیے بنایا ہے، درد دل کے واسطے بنایا ہے. ایک دوسروں کی ہمدردی اور غمخاری کرنا اس کو دین بنایا گیا، اس لیے تاکہ لوگ اس کی ہمدردی اور خیرخائی کریں. لیکن جس کا یہ خیال ہی نہ ہو کہ ان سب چیزوں کا مجھے آخرت میں بدلہ ملنے والا ہے، وہ کیوں کرے گا یہ سب چیزیں؟ وہ تو ایسا سمجھے گا میرا پیسہ کم ہو جائے گا، میرا ٹائم ویسٹ ہو جائے گا، اور ان لوگوں کو کیوں سہارا دوں،
जो ऐसे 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 और वैसे लोग हैं वो यही सोच रखेगा। तो इसलिए इन तीन आयतों के अंदर जो मक्के के मुशरिकीन के अंदर जो बातें पाई जाती थी वो बातें जिक्र करके खास तौर से हम लोगों को एक पैगाम दिया जा रहा है कि हम भी अपने आखिरत पर जो हमारा ईमान है उसको मजबूत करें, आखिरत का ईमान। और आखिरत पर ईमान जितना मजबूत होगा उतना ही इन चीज़ों को अपने अंदर लाना, यानी इंसानियत की हमदर्दी और गमखारी और यतीमों को देखकर दिल नरम पड़ जाए और किसी की भी तकलीफ और कमजोरी देखकर दिल मचल उठे कि किस तरह से उसकी मदद कर लूं, ये चीजें जितना आखिरत पर ईमान मजबूत होगा उतनी ये चीजें ज्यादा होंगी। अल्लाह वालों ने अपने घर में औलाद की तरबियत ही ऐसे की होती है। बहुत सारे बुजुर्गों की जिंदगियां जो पढ़ते हैं तो बचपन से उनके माँ बाप ने उन्हें सिखाया है। हमारे यहाँ हम देखते हैं हम लोगों की तर्ज जिंदगी ऐसी बनी हुई है कि हम अपने बच्चों को अपने से ज्यादा अमीरों की हालात दिखाते हैं कि ये हमसे ज्यादा अमीर फलाने फलाने देखो उनके यहाँ ये है उनके यहाँ ये है, फिर हमें वहां तक पहुंचना है, उसके लिए इतना पैसा कमाना है, ये करना है। लेकिन अल्लाह वालों की बच्चों की तरबियत का अंदाज जो हदीस पाक में फरमाया कि दुनिया के एतबार से अपने से नीचे के लोगों को देखो और दीन के एतबार से अपने से ऊपर के लोगों को देखो, तो फरमाते हैं कुछ अल्लाह वालों के दास्तान में भी है ये चीजें कि हमें हमारे माँ बाप ने बचपन से इस बात का मुकल्लफ किया था कि बेटा तुम स्कूल जा रहे हो मदरसे जा रहे हो तो तुम उसी रास्ते से जाना जिस रास्ते पर गरीबों के घर आते हैं, झुपड़पट्टिया जिसको हम कहते हैं, और हर कमजोर और गरीब पर मोहब्बत की निगाह डालते हुए जाना। रोजाना ये तालीम दी जाती थी। ये तो हमारे ईमान का हिस्सा है ना कि गरीबों के साथ और कमजोरों के साथ मदद हो, ये ईमान का हिस्सा है। खैर, तो इस आयत में यही पैगाम दिया जा रहा है कि यतीमों और मिस्कीनों और बेसहारा लोगों का सहारा बना जाए, ये ईमान वालों की सिफात में से है। और यतीमों और मिस्कीनों पर मदद करने को फजूल कहना और उसको बेकार काम कहना और उसका ऐसा कहना कि अपना पैसा वेस्ट होता है, ये अपने ईमान के कमजोर होने की बड़ी दलील है। आगे फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साहून, इन चार आयतों में मुनाफिकीन की आदतें बयान की गई है। मुनाफिकीन, जैसा कि गुज़स्ता दर्स में अर्ज किया जा चुका कि ऐसे लोग कि जिनके अंदर में ईमान नहीं है लेकिन जाहिर में शो ऑफ मुसलमानों जैसा कर रहे हैं, नमाज पढ़ने भी आ जाते हैं कभी और अपने आप को मुसलमान जाहिर भी करते हैं लेकिन अंदर में ईमान नहीं। हम किसी के लिए ये तय नहीं कर सकते कि यह बंदा ईमान वाला है या ये बंदा मुनाफिक है, यही का हम तय नहीं कर सकते। ये दिलों की बात है और दिलों के हाल अल्लाह ही जानते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चंद लोगों के बारे में वही के जरिए से बतलाया गया था कि इनके दिल का हाल ईमान वालों का नहीं है, इनके दिल में ईमान नहीं है। इसलिए उनमें कुछ लोगों के बारे में जो तारीख में जिनके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतलाया, हम कह सकते हैं कि ये अपने मुनाफिक था, लेकिन हम यहाँ किसी के लिए जस्टिफाई नहीं कर सकते कि ये ईमान वाला नहीं है या ये आधा मुनाफिक है आधा मुसलमान है, नहीं कह सकते हम। लेकिन लेकिन जहाँ हम लोग देखते हैं कि हमारे मुआशरे में हम किसी के लिए मुनाफिक और काफिर का लफ्ज, वो अपने आप को मुसलमान कहता है तो हम उसके लिए काफिर का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करेंगे। खैर, यहाँ मुनाफिकीन की चंद सिफात जिक्र की गई है और उसके जरिए से हमें ये पैगाम दिया जा रहा है कि तुम अपने अंदर वो आदतें ना आने देना, तुम अपने अंदर वो आदतें मुनाफिकीन वाली ना आने देना। इसलिए यहां हमारे सामने ये चीजें जिक्र की जा रही है
सेल इसके खत्म हो गए, इसकी बैटरी डिस्चार्ज हो गई है जी, छोड़ दो कोई गलत। फवाइलुल लिल मुसल्लीन, बड़ी खराबी है उन नमाजियों के लिए, अल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाजों के साथ गफलत बरतते हैं, अल्लज़ीन हुम युराउन, जो सिर्फ दिखावा करते हैं, वयमनाउन अल माउन, और माउन को भी रोक लेते हैं। ये इन आयतों का तर्जमा है। मुनाफिकीन जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में थे, वहाँ माहौल पूरे मदीने में मुसलमानों का सा माहौल बना हुआ था, तो चंद वो लोग जो सिर्फ अपना फ़ायदा चाहते थे, अंदर में ईमान नहीं था लेकिन अपना फ़ायदा चाहते थे, फ़ायदा इनको ऐसा लगता था कि मुसलमानों के साथ रहने में और उनके जैसा बनने में फ़ायदा है, तो फिर वो नमाज के लिए भी आ जाते थे, अपना शक्ल सूरत भी मुसलमानों ने ऐसी बनाई हुई थी, उनका हाल यहाँ जिक्र किया गया है। कैसे लोगों के लिए बड़ी ख़राबी है, नमाजों के साथ गफलत का मामला उनका ये था कि कभी पढ़ी कभी नहीं पढ़ी, कभी जमात से कभी बग़ैर जमात के, और पढ़ते भी थे तो सिर्फ दिखावे के लिए, इसलिए कि नहीं पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा कि मुसलमान नहीं है, इसलिए कि हदीसों में साफ तौर से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अल फर्कु बैनल इस्लाम वल कुफ्र सलाह, कि इस्लाम और कुफर के दरमियान जो फ़र्क है वो नमाज है। इस किस्म के बहुत सारे हदीस है कि मन तरका सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र, कि जो आदमी जानबूझकर नमाज छोड़ दे वो काफिर है। इस किस्म की हदीस है जिसकी तावील उलमा ने की हुई है कि किसी ने नमाज छोड़ दी जानबूझकर तो तुम उसको काफिर नहीं कह सकते, लेकिन ये कि ये इतना खतरनाक अमल है कि बंदे को कुफर तक पहुंचा सकता है। तो जो मुनाफिकीन थे वो नमाज के लिए आ जाते थे कि भाई नहीं आएंगे तो अपने को भी काफिर समझकर अपने साथ भी काफिरों वाला मामला होगा। तो ऐसे लोगों की यहाँ हालत बयान की गई कि वो लोग नमाजों के साथ गफलत बरतते हैं, और जब पढ़ते भी है तो सिर्फ दिखावे के लिए पढ़ते हैं, और माउन जैसी चीज को भी रोक लेते हैं। माउन क्या है, जो इस सूरत का टाइटल भी है, सूरतुल माउन जिसको कहते हैं, माउन की दो तफसीर बयान की गई है, हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रजी अल्लाह अन्हुमा, इन दोनों ने इसकी तफसीर की हुई है कि माउन का मतलब है मामूली सी चीज, मामूली सी चीज भी किसी को नहीं देते। जैसे उस जमाने में ऐसा होता था कि अपने घर में खाना पकाने के लिए, पानी गर्म करने के लिए आग की जरूरत पड़ती थी, तब आग में ऐसा होता था कि एक घर में आग जलाई हुई है, अब मैं अपने घर में आग जलाने के लिए लकड़े इकट्ठे करूं और उसमें मेहनत करूं, काफी टाइम जा सकता है मेरा। पड़ोस के यहाँ आग जली हुई है, उसमें से थोड़ी सी आग ले आए, उसमें से एक जलती हुई लकड़ी ले आए, अपनी लकड़ी सही वाली रखकर जलती हुई लकड़ी ले आए, ऐसा वो लोग करते थे, इसको आग देना कहते हैं। फिर इसी तरह से कि कोई पानी भर के ला रहा था और मुझे पानी की जरूरत है, तो मैंने अपना बर्तन यूं कर दिया कि भाई तू मेरे में थोड़ा डाल दे ताकि मेरा काम चल जाए। तो ऐसे नॉर्मली चीज़ें, मामूली सी चीज़ें, वो किसी को देना ये तो अखलाकी बात है और अखलाक ईमान का हिस्सा है। तो वो चीज़ इन ऐसी चीज़ों से भी रोक देते थे, किसी ने मांगा भाई थोड़ा सा पानी दे दे, आग दे दे, उसका भी इनकार कर दे, नमक दे दे, उसका इनकार। तो ये सिर्फ मुनाफिक ही कर सकता है। ईमान वाला बंदा ऐसी यानी जिसमें अपना कुछ ना जाए और बहुत बड़ी नेकी मिल जाए, इसलिए हदीसों में ऐसी चीज़ों के लिए तरगीब बयान की गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाया, जिसका खुलासा है कि आपने किसी को नमक की ज़रूरत थी और नमक दिया, उसने अपने खाने में नमक मिलाया, तो खाली नमक ही कम था ना, पूरा गोश्त तैयार था, हांडी पूरी तैयार थी, सिर्फ नमक नहीं था, और नमक की वजह से उसका, आपने नमक दिया, उसका खाना टेस्टी हो गया, तो ये पूरा खाना इन सारे लोगों को खिलाने का जो अजर है वो सारा नमक की वजह से मिल सकता है। इस किस्म की किसी को पानी देना फरमाया कि सदक़े का सवाब है, किसी को आग देता पड़ोसी को सदक़े का सवाब है, नॉर्मली चीज़ है, मामूली सी चीज़, उसका भी इनकार कर लेते थे, इनका जिक्र यहाँ किया गया है। तो एक तफसीर माउन की है, नॉर्मली चीज़ है, हर ज़माने के अतबार से हो सकती है। हमारे ज़माने में हम देख सकते हैं कि आमतौर से मैकेनिक लोग अपने आसपास के दूसरे मैकेनिक को जो टूल्स और औजार होते हैं वो दे देते हैं, भाई तुम्हारा फलाने नंबर का पाना दे दो, मुझे अभी ज़रूरत पड़ी है, मेरे पास नहीं है या मिलता नहीं है, दे देते हैं। तो
फिर इसी तरह से हर हर फील्ड के लोग, इलेक्ट्रिशियन अपनी कोई चीज किसी दूसरे इलेक्ट्रिशियन को दे दी थोड़ी देर इस्तेमाल के लिए, फिर वापस ले आए। ऐसे हर जमाने की, हर माशरे की, हर बंदे की, हर फील्ड के लोगों की ऐसी मामूली सी चीज है जिसको किसी को देने में अपना ज्यादा नुकसान नहीं हो रहा और उसका काम बन जा रहा है बड़ा, इसको कहते हैं माहून। अब ऐसी चीज भी ना देना जिसको हम कह सकते हैं कि भाई इसके भूख लगा कितना आला दर्जा है, कि नॉर्मली चीज जिसको देने में उसका कोई नुकसान नहीं हो रहा और फायदा फलाने का हो रहा है, तो ऐसी चीजों को रोक लेना ये बड़ी कंजूसी कही जा सकती है जो ईमान की सिफत नहीं है। इसलिए हदीस पाक में कंजूसी को ईमान के खिलाफ की सिफत बतलाया गया कि ईमान और बुखल दोनों एक दिल में जमा नहीं हो सकते। जिसमें बुखल है ईमान नहीं आएगा, ईमान है तो बुखल नहीं होगा। यहाँ पर इन मुनाफिकीन के अंदर ये सिफत थी, तो फरमाया वयमनाउन अलमाउन, ऐसी मामूली सी चीजें भी किसी को नहीं देते। कोई कह रहा है कि भाई जरा सी देर के लिए थोड़ा एक दे दे थोड़ी सी चीज, उसको भी इनकार कर रहा है। दूसरी तफसीर अलमाउन की जो हजरत अली रजी अल्लाह अनु से मरवी है, वो है माउन का मतलब है जक़ात, कि वो जक़ात नहीं देते थे, जक़ात का इनकार करते थे। इसलिए कि नमाज तो ऐसी चीज है कि आपको मस्जिद में आएंगे और लोग देखेंगे कि नमाज पढ़ रहे, अब वो तो मुसलमान है ही नहीं, नमाज पढ़ने इसलिए आ रहा है मस्जिद में, इसलिए आ रहा है कि दिखावा हो जाए मैं मुसलमान हूँ और मुसलमानों को मिलने वाले सारे लाभ और सारे फायदे मुझे मिल जाए, इसलिए आता है। जकात तो प्राइवेटली दी जाती थी या कुछ गवर्नमेंट को दी जाती थी जो उसकी तरतीब थी, लेकिन कुछ जकात तो प्राइवेटली देना था, वो अगर मैं नहीं देता तो किसको पता चलने वाला है कि मैंने जकात दी ना दी। तो इस तरह से जकात का इनकार करते थे, जकात रोक लेते थे, नहीं देते थे, उनका यह जिक्र किया गया। तो इन पिछली चार आयतों में फवाइलुल लिल मुसल्लीन, बड़ी खराबी है उन नमाजियों के लिए जो अपनी नमाजों में गफलत बरतते हैं, जो सिर्फ दिखलावा करते हैं। वयमनाउन अलमाउन, और माउन को भी यानी जकात को या मामूली सी चीजों को भी रोक लेते हैं। अब इन चार आयतों के जरिए से हमें भी ये पैगाम दिया जा रहा है कि हम भी अपनी जिंदगियों में इन चीजों को ना आने दें, कि हम नमाजों के साथ गफलत ना बरतें, बल्कि नमाजें तो ईमान का हिस्सा है और एक मुसलमान की सबसे पहली पहचान है, तो उसके लिए नमाज तो पाबंदी के साथ अदा करना है, पांचों वक्त की नमाज बाजमात तकबीर उला के साथ, और उसमें भी फिर ऐसी नमाज नहीं कि सिर्फ नमाज पढ़ रहा है और बाकी उसके अलावा कुछ भी नहीं हो रहा, क्या पढ़ा जा रहा है, क्यों पढ़ा जा रहा है, सजदा कैसे किया जाएगा, रुकू कैसे किया जाएगा, ये सारी चीजें जिस तरीके से चली आ रही है। एक बंदा 40 साल से नमाज पढ़ रहा है, 20 साल से नमाज पढ़ रहा है, पहले दिन जैसी नमाज पढ़ रहा था वैसी नमाज आज भी है, उसके अंदर कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ। हाँ, कहने के लिए आप कहो तो भाई रोजाना पांच वक्त की नमाज हो रही है, लेकिन उसके अंदर तरक्की कि हर दिन की नमाज उसे अल्लाह के ज्यादा करीब कर रहे हो और हर दिन की नमाज के अंदर अल्लाह के साथ उसका ताल्लुक बढ़ रहा हो, उसको मजा और ज्यादा आ रहा हो, उसको उसका रुकू और ज्यादा सही हो रहा हो। सजदे के लिए फरमाया हदीस में कि बंदा सबसे ज्यादा रब के नजदीक सजदे की हालत में होता है, तो सजदा उसका हर मरतबा बढ़ रहा हो। लंबे लंबे सजदे जो हम सहाबा और बुजुर्गों की जो हम सुनते हैं उनके वाकयात में, कि बड़े बड़े लंबे लंबे सजदे कि पूरी रात एक सजदे में गुजार दी, रोते रोते एक एक दुआ मांगते मांगते पूरी रात कयाम में गुजार दी, वहां तक कम से कम वहां तक ना पहुंच सके तो जो फराइज है, जो सुनन और जो नवाफिल है वो तो सही तौर पर इस तरीके से हो कि हम जो कुछ पढ़ रहे हो उसको समझ रहे हो और हमारा ध्यान अल्लाह की तरफ हो। तो अपनी नमाजों की इसलाह करना, अपनी नमाजों की इसलाह करना। फिर अखलाक की लाइन से जो आखिरी आयत में माउन यानी मामूली चीजें रोकना, ये अखलाक की बात है, तो अखलाक के एतबार से अपनी तरक्की करना और जो खराबी अपने अंदर पाई जा रही है उसकी इसलाह करना, ये बहुत जरूरी है। इसलाह का क्या मतलब होता है, हम बहुत सारी मरतबा सुनते हैं भाई इसलाह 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 माशरा इसलाह अखलाक इसलाह मामलात हम सुनते हैं ना, तो क्या मतलब उसका, बार बार हम सुनते हैं। इसलाह का मतलब होता है सुधारा, जिसको हम कह सकते हैं करेक्शन, जिसको अंग्रेजी में कह सकते हैं। मैं एक नमाज पढ़ रहा हूँ आज, अब मेरी नमाज में कितनी चीजों के सुधारे की जरूरत है, अब मैं चेक करूंगा, मैं देखूंगा, किताबें देखूंगा, उलमा से पूछूंगा कि नमाज के अंदर क्या क्या चीजें सुनना है, नमाज के अंदर क्या क्या मुस्तहबात है, नमाज के अंदर कौन सी चीजें मकरूह है, कौन सी चीजें वो है जिसके जरिए से नमाज टूट जाती है। इन सब चीजों को सीख कर अपनी नमाज को ऐसे बनाने की मेहनत करूंगा, दो रकात नफल पढ़कर चेक करूंगा कि भाई सारी चीजें सही हो रही है कि नहीं हो रही है, कयाम में जिस तरीके से खड़ा रहना चाहिए, जैसे हाथ बांधने चाहिए, जैसे तरीके से सूरतें पढ़नी चाहिए,
और जिस तरीके से रुकू में झुकना है, सजदे में झुकना है, इन छोटी छोटी चीजों की वजह से नमाज का खुशू और नमाज का ध्यान मिलता है। कहने के लिए छोटी चीजें हैं लेकिन ये बहुत बड़ी चीजें हैं। यहां तक कि नमाज से पहले जो हमें प्रिपेयर किया जा रहा है वुजू के जरिए से, उस वुजू में भी अगर खराबी है तो उसका नुकसान नमाज की तरफ पहुंचता है। जैसे वुजू के लिए आए, नल शुरू किया और नल में पानी भी खूब जा रहा है, हम इधर उधर देख रहे हैं या टोपी निकाल रहे हैं और फोन पे बात कर रहे हैं, जिसको इसराफ कहते हैं, पानी का इसराफ। यहाँ तक इसराफ लिखा है कि 3 मरतबा धोना तो सुन्नत है, अब 4थी मरतबा भी धो लिया तो ये 4थी मरतबा इसराफ कहा जाए, पानी का वेस्ट जिसको हम कहते हैं। तो इस वुजू के अंदर करने वाले इसराफ की वजह से आपकी नमाज का खुशू गायब हो जाएगा, नमाज में ध्यान नहीं रहेगा। खुशू का मतलब जो ध्यान, जो रूहानियत नमाज के अंदर होनी चाहिए कि मैं अल्लाह के सामने खड़ा हूं, इस बात का एहसास नसीब नहीं होता है। तो इसलिए अपनी नमाजों की इस्लाह की जरूरत है, इसी तरह से अपने अखलाक की इस्लाह की जरूरत है, अपने मुआमलात की इस्लाह की जरूरत है कि हम जो मामलात कर रहे हैं इसमें क्या क्या चीजें गलत है, इसको सही करने की जरूरत। हमारी मुआशरत जिसको हम घरेलू जिंदगी कहते हैं, शादी ब्याह और उसके तौर तरीके, इसमें इस्लाह की जरूरत है कि क्या क्या चीजें गलत हमारे अंदर दाखिल हो गई है। तो ये इस आयत, इस सूरत की आखिरी जो आयत है, ये हमें पैगाम दे रही है कि अपने अंदर मुनाफिकीन वाले कोई सिफत ना आए, अपने अंदर मुशरिकीन वाले कोई सिफत ना आए, अपने अंदर सारी सिफतें ईमान की हो। और अब चेक करो अपने आप को कि कौन सी सिफतें मेरे अंदर गलत आ रही है, उसको कैसे निकाला जाए, जो सिफतें सही है उसको कैसे बढ़ावा दिया जाए, उसमें कैसे तरक्की की जाए। ये सूरत हमें पैगाम दे रही है। हमने ये सूरत सुनी, इसका दर्द सुना ना, तो अब हम इन चीजों के पीछे लग जाए मेहनत के लिए, ये जरूरी है। खैर, तो यही एक सूरत थी जिसके अंदर 7 आयतों के जरिए से हमें अपने ईमान को और अपनी नमाजों को और खास तौर से अपने अखलाक को दुरुस्त करने और इस्लाह की एक तरगीब और एक पैगाम दिया जा रहा है। और इसके बाद जो सूरत है, सूरह कौसर जिसको कहते हैं, इन्ना आतैना कल कौसर जिसको हम जानते हैं, उसमें भी बड़े अजीब व गरीब अंदाज में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से तसल्ली दी गई है। मक्के के मुशरिकीन जो सताते थे उस सिलसिले में तसल्ली दी गई है। और आखिरत का एक बहुत बड़ा चैप्टर जिसको हम हौज़े कौसर कहते हैं, मैदान हशर में जो पेश आने वाला है, उसके मुतालिक भी कुछ जिक्र है। अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह उसको अगले 10 में बयान किया जाएगा। आज के लिए जो सवालात आया है, उन सवालात में एक सवाल यह है कि जुमे के दिन जो खुतबा होता है हम सुनते हैं अरबी के अंदर, वो क्यों है और इसका क्या मतलब है। जुमे के दिन जो खुतबा होता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है और आप अलैहिस्सलाम के बाद आज तक चलता चला आ रहा है। खुतबे के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तारीफ और अल्लाह की बड़ाई के साथ साथ चंद अहकामात बयान करते थे, यानी कुरान के अंदर जो जिंदगी गुजारने के तौर और तरीक़ा आए हैं वो बयान करते थे आप अलैहिस्सलाम, कि फलानी चीज में ये अल्लाह का हुक्म नाजिल हुआ है, ये नाजिल हुआ है, ये नाजिल हुआ है, इस तरीके से। तो ये खुतबा अल्लाह के अहकाम लोगों तक पहुँचाने का एक जरिया है, इसलिए जुमे का खुतबा, इसलिए कि जुमे में सारे लोग जमा है तो इसलिए खुतबा रखा गया। अब जहाँ अरबी था और जो लोग अरबी समझते थे उनके लिए तो मसला ही नहीं था कि खुतबे के अंदर सारी बातें समझ में आ रही थी और उसके जरिए से अल्लाह के अहकाम अपनी जिंदगियों के अंदर जो इसलाह करने की जरूरत है वो कर लेते थे। लेकिन फिर अब लोगों को ऐसा कि भाई हम खुतबा सुन रहे हैं ना, कुछ पता नहीं चल रहा खुतबा क्यों पढ़ा जा रहा है, इसमें क्या है। तो खुतबे को समझाने के लिए खुतबे से पहले बयान की तरतीब शुरू हुई। खुतबे में आमतौर से ये अहकाम होते हैं, उन अहकाम को आम अपनी जबान के अंदर आसानी के साथ समझने के लिए जुमे से पहले थोड़ा सा बयान रख लिया जाए ताकि लोगों को पता भी चल जाए खुतबे में क्या कहा जा रहा है। अब अगर कोई ऐसा कहे कि फिर जो खुतबा पढ़ा जा रहा है उसी को बदल के उर्दू में कर दो, अलग से बयान करने की क्या जरूरत है। मेरे तो कल उठकर कोई ये भी कहेगा कि भाई ये नमाज पढ़ाई जा रहा है, अभी इमाम साहब ने जो 3वें पारे की सूरत पढ़ी पता तो चला नहीं, इसलिए आइंदा कल से इमाम साहब नमाज उर्दू में पढ़ाना। फिर परसों कोई कहेगा कि भाई अजान की, अभी मौजिन साहब ने अरबी में अजान की, हमें तो कोई खास पता चला नहीं,
इसलिए अजान भी उर्दू में होनी चाहिए। तो फिर तो सब उर्दू, फिर उर्दू से भी आगे गुजराती और गुजराती से भी आगे अंग्रेजी और पता नहीं कहाँ कहाँ तक जाके रुकेगा। तो चंद चीजें इस्लाम का शियार होती है और शियार को शियार ही बाकी रखा जाता है। शियार यानी प्रतीक जिसके जरिए से इस्लाम पहचाना जाता है। तो खुतबा अरबी में होना ये भी इस्लाम का प्रतीक है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से चला आ रहा है। और ऐसा भी हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के दौर में इस्लाम दूसरे मुल्कों में भी फैला, मुल्क रूम के अंदर फैला, फारस के अंदर फैला, चीन तक गया। तो उन इलाकों की लैंग्वेज अलग थी, लेकिन वहां जाकर किसी सहाबी ने अपने वो उस इलाके की लैंग्वेज में खुतबा नहीं दिया। जुमे का खुतबा, नमाजें, अजान सब अरबी में ही होता था। इसलिए यह खुतबा जो है ये अल्लाह के अहकाम बयान करने के लिए होता है। और जुमे के अंदर खुतबे की एक शान है, कभी मौका होगा तो उसको तफसील से बयान किया जाएगा कि जुमे के खुतबे का क्या मकाम और क्या मर्तबा और क्या शान है और उसके लिए कितनी शरीयत ने उसके लिए अहमियत और उसकी पाबंदी बतलाई है। एक सवाल यह था। दूसरा सवाल यह है कि जुमे के दिन दो दो अजानें होती है। देखते हैं कि एक अजान पहले होती है लाउडस्पीकर में और फिर दूसरी अजान खुतबे से पहले होती है मिंबर के सामने, इमाम साहब के सामने, और फिर खुतबा होता है। तो ये दो अजानें क्यों हुए और उसका क्या तरतीब है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आप देखें कि जुमे की अजान क्यों है। पहले तो जुमे की अजान का आप मकसद समझ लें। जुमे की अजान का मकसद है बाहर जो लोग अपने अपने कामों में अपने घरों में हैं उनको इत्तला हो जाए कि वो नमाज के लिए आ जाए, और साथ साथ में अब खुतबा शुरू हो रहा है उसकी इत्तला भी अजान के जरिए से दी जा रही है। इसलिए कि खुतबे का एक मकाम है, खुतबे को सुनना वाजिब है, उस दौरान हरकतें करना, बातें करना और खेलना और सोना ये सब मना है। तो खुतबा शुरू हो रहा है ये बात भी पता चल जाए, इसके लिए अजान है। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के जमाने में और हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के जमाने में, इन तीन दौरों के अंदर मदीने की बस्ती थोड़ी थी और लोग मौजूद थे सारे और करीब करीब थे, इसलिए एक ही अजान होती थी। जुमे में अजान एक ही और वो होती थी बिल्कुल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देते थे उसके बाहर की तरफ थोड़े ऊपर की साइड पर अजान होती थी बिल्कुल सामने, और उसी अजान से करीब के लोग फौरन से आ जाते थे और खुतबा शुरू हो जाता था अजान के बाद, सब लोग खुतबे में शरीक होते थे। लेकिन सैयदना हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु के ज़माने में जब देखा गया कि बस्ती बहुत बढ़ गई है और उस अजान के बाद लोग खुतबे के अंदर नहीं पहुंच पाते हैं, तो उसके लिए हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु ने सारे सहाबा से मशवरा किया और मशवरे के बाद एक नई अजान जुमे के लिए तजवीज़ की गई कि जुमे के दिन एक पहले अजान होगी, वो अजान होगी लोगों को जो दूर दूर तक है बाहर से बुलाने के लिए। इसलिए वो अजान होती थी मोहल्ले के घर के ऊपर, वहां से अजान होती थी ताकि सबको पता चल जाए और सब लोग आ जाए। फिर थोड़ी देर के बाद जब सैयदना हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु खुतबा देने के लिए आ रहे होते थे उस वक्त दूसरी अजान होती थी और फिर खुतबा होता था। तो दूसरी अजान जो लोग आ चुके हैं उनको अलर्ट करने के लिए कि भाई अब अपने तिलावत छोड़ दो, जिक्र छोड़ दो, अपनी जो सुन्नत नमाज है उसको छोड़कर खुतबे की तरफ मुतवज्जो हो जाओ। दूसरी अजान हो रही थी और फिर खुतबा होता था। और फिर सैयदना हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने एतबार से नहीं बल्कि सारे सहाबा के मशवरे से, और वो सारे सहाबा जो कुरान और सुन्नत को सही तौर पर समझ रहे थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर को देखे हुए थे, उन लोगों के मशवरे से और उनके इजमा से दूसरी अजान भी उस दौर से लेकर आज तक चलती चली आ रही है। इसलिए हम देखते हैं कि जुमे के दो अजानें होती है। पहली अजान होती है, सब लोग मस्जिद तक पहुंच जाते हैं और फिर खुतबे से पहले एक अजान होती है कि भैया मस्जिद के अंदर मौजूद लोग खुतबे के लिए मुतवज्जे हो जाए, इसलिए दूसरी अजान मस्जिद के अंदर होती है बगैर लाउड स्पीकर के होती है। खैर, ये दो अजानों का मसला था। तीसरा एक सवाल यह था आज के लिए, और काफ़ी देर भी हो चुकी है इसलिए इंशाल्लाह मैं मुख्तसर करूँगा। तीसरा सवाल यह था कि ज़कात के लिए रकम और रुपया पैसे के जरिए से ज़कात अदा की जा सकती है या ज़कात के लिए अनाज देना ज़रूरी है? यानी जैसे मेरे ऊपर ज़कात फ़र्ज़ हो रही है, अब मैं किसी गरीब को देना चाहता हूँ ज़कात, तो मुझे पैसा दूंगा तो भी चल जाएगा या अनाज ही देना पड़ेगा? असल में उस दौर के अंदर लेन देन जो था रुपये पैसे से नहीं था, ज़्यादातर अनाज के बदले में अनाज, खजूर के बदले में गेहूँ, गेहूँ के बदले में। तो उस दौर में यही था कि भाई जो चीज़ें वो दे दी जाए,
लेकिन फिर धीरे धीरे हम देखते हैं कि ट्रांजेक्शन बदलाते चले गए, यहाँ तक के पैसों के जरिए से भी एक ट्रांजेक्शन, और अब तो सारी चीजें पैसों के जरिए से होती है। अब चीजों के बदले चीजें खरीदने का रिवाज शायद 1% हो तो हो, बाकी 99% तो चीजें खरीदी और बेची जाती है पैसों के बदले में। और जकात के लिए यह उसूल है कि अनफा लिल फुकरा, जकात जिसमें फकीरों का और गरीबों का ज्यादा फायदा है उसके जरिए से दी जाएगी, जिसमें ज्यादा फायदा है। अब एक बंदा है, उसको घर की जरूरत है, मुस्तहिक आदमी है, मकान की जरूरत है, और आपको ऐसा है कि आप उसको 5 लाख रुपए कैश देंगे घर के लिए, तो वो और उसके बच्चे इधर उधर उड़ा देंगे और अगले साल फिर मकान की जरूरत, फिर बाकी की बाकी रही, उसको जकात के पैसों से मकान खरीद कर दे देना, इसमें ज्यादा फायदा है, तो उसको मकान दिया जाएगा जकात में। किसी को कैश देने में ज्यादा फायदा है तो कैश के जरिए से दी जाएगी। जिस चीज में फकीर और गरीब का ज्यादा फायदा है वो देखकर जकात दी जा सकती है। सिर्फ अनाज के जरिए से देना कोई जरूरी नहीं है, रुपये पैसे के जरिए से, सोने चांदी के जरिए से, चीजों के जरिए से, जो फकीर की जरूरत और जिसमें उसका फायदा ज्यादा है उसके जरिए से जकात दी जाएगी। अल्लाह जल्ल शानहू हमें सही समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक।